अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सहर और आप देख रहे हैं फूड नीड। नाज़रीन, सर्दी का मौसम शुरू होते ही नज़ला ज़ुकाम, खांसी, बुखार, गले की ख़ारिश, बलगम जैसे मसले पैदा हो जाते हैं और जब तक सर्दी का सीज़न रहता है ये साथ साथ रहते हैं। अगर आप नज़ला ज़ुकाम, खांसी, बुखार, गले की ख़ारिश, बलगम से परेशान हैं और अपनी सर्दियाँ सेहतमंद तरीके से गुजारना चाहते हैं तो अभी ये कहवा ट्राई करें। आपका सर्दी का सीज़न बहुत सुकून से गुजरेगा। कहवा बनाना स्टार्ट करते हैं, लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को फ़ौरन से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें। कहवा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक सॉस पैन लिया है। इसमें मैंने 5 लौंग ऐड कर दिए हैं। इसके साथ ही मैंने 3 सब्ज़ इलायचियाँ ऐड की हैं। इलायचियाँ आपने खोल के ऐड करनी हैं ताकि सही से इनका फ्लेवर और अरोमा कहवे में जा सके। और 3 इलायचियाँ मैंने ऐड कर दी हैं। इसके साथ ही मैंने एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है। इसके छोटे छोटे पीसेस करके हम इसमें ऐड कर देंगे। 3 से 4 पीसेस मैंने इसमें दालचीनी के ऐड कर दिए हैं। इसके साथ साथ 2 चम्मच के करीब मैंने सौंफ ऐड की है और आधा चम्मच इसमें मैंने ज़ीरा ऐड कर दिया है। ज़ीरा ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये वेट लॉस के लिए बहुत अच्छा होता है, जिस्म की चर्बी को पिघलाता है। अगर आप इसे ऐड नहीं करना चाहते तो इसे स्किप कर दें। साथ ही 2 गिलास मैंने पानी ऐड कर दिया है और 1 टुकड़ा इसमें मैंने गुड़ का ऐड कर दिया है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शक्कर भी ऐड कर सकते हैं, चीनी भी ऐड कर सकते हैं। कोशिश करें कि आप इसमें गुड़ या शक्कर ही इस्तेमाल करें या फिर आप इसमें एंड पे 1-1 चम्मच शहद भी मिक्स कर सकते हैं। इसको हमने तेज़ आंच पर 1 बॉयल आने तक पकाना है। उसके बाद हम इसको कवर करके 20 मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे ताकि सब चीज़ों का असर अच्छे से पानी में चला जाए और हेल्दी कहवा बनकर तैयार हो जाए। 20 मिनट के लिए हल्की आंच पर कहवे को मैंने पका लिया है और यहाँ पर हमारा कहवा बनकर तैयार हो चुका है। 2 खूबसूरत से मग लेंगे और इसमें हम कहवा निकाल लेंगे। तब तक अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को फ़ौरन से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम डिफरेंट और यूनिक रेसिपीज़ की वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी सर्दी का मौसम सुकून से गुजार सकें। एंड पे मैंने इनमें शहद ऐड कर दिया है। दोनों में 1-1 चम्मच मैंने शहद ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये है जी फाइनल लुक। बहुत ही मज़ेदार हेल्दी कहवा हमारा बनकर तैयार हो चुका है। गले की ख़ारिश, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, खांसी के लिए ये बहुत ही बेहतरीन है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इसे ट्राई कर सकें और अपनी सर्दियाँ सुकून से गुजार सकें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। हमें दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।